अरे दोस्तों, आज तो कुछ अलग देखने मिलेगा क्योंकि मोदी जी का सुंदर सा एक जानवर चोरी हो गया। उसे ढूंढते हैं, इसे तोड़कर देखते हैं। इसमें तो वह मोदी जी का सुंदर सा जानवर नहीं है, आगे जो एक बड़ा सा बल है इसी में छुपा है कि नहीं, इसे तोड़कर देखते हैं। इसमें तो वह जानवर नहीं है, लगता है वह जानवर कहीं और जगह पर छुपा है। आगे जाकर देखते हैं दोस्तों, वह आगे जो एक सुंदर सा मूर्ति है मुझे लगता है इसी में छुपा है। इसे तोड़ने से पहले रुक जा बेटा, मुझे पता है तुम्हारा मोबाइल में मैजिक नहीं हो रहा। मैजिक करने के लिए सबसे पहले लाइक और सब्सक्राइब करना है, फिर उसके बाद इस जादुई बटन टैप करना है और यूज दिस साउंड दबा के रखना है और कुछ इस प्रकार का मैजिक होगा। अगर तुम्हें विश्वास नहीं हो रहा है मेरी बातों पर, तो बेटा तू खुद ही करके देख ले। अरे दोस्तों, वह मोदी जी का सुंदर सा जानवर तो मिल गया।